मुझे 2013 में पहला अटैक आया था, बहुत सीवियर अटैक था मुझे। और मैं श्वास भी नहीं ले पा रहा था। 10-15 सेकंड मेरे को ब्रीथिंग नहीं हो रहा था। तो और बाद में 10-15 सेकंड बाद मेरे को ब्रीथिंग हो गया, मेरे को और थोड़ा थोड़ा एक नहीं ब्रीथिंग होता था, मेरा पूरा बदन दर्द कर रहा। उसी समय बाद में इतने मैं अनजाने में एक कुंभक किया था। उसी समय मेरे को पता नहीं चला था कुंभक का क्या है, अनजाने में किया था, थोड़ा मुझे तभी फायदा हुआ था। बाद में मेरे को थोड़ा अच्छा लगने लगा और तो बाद थोड़ा बाद में 2020 दिसंबर में मेरे को बहुत वीकनेस आया, मैं बहुत पतला सा हो गया था। चेकिंग किया तो बाद में मेरा हार्ट 20% था वर्क। डॉक्टर ने पूरे जीएमसी, हमारे गोवा में जीएमसी कॉलेज है, गोवा मेडिकल कॉलेज, तो डॉक्टर ने बोला था कि हम मैं गारंटी नहीं देता हूँ, खाली 2 टैबलेट देता हूँ यूरिन के लिए और टॉयलेट के लिए। 2 ही टैबलेट देता हूँ और कुछ हमारे पास तेरे लिए कुछ नहीं। वी कैन नॉट डू बाईपास और एंजियोप्लास्ट। तो बाद में उस समय मेरे को मैंने नेचुरल बाईपास बोल के डॉक्टर विमल चाचर का वो ट्रीटमेंट लिया, अपने ठीक हुआ था। फिर भी मेरा मन में ऐसा था कि मेरे को एलोपैथिक मेडिसिन नहीं चाहिए, मेरे मेरे को उसका बहुत एलर्जी है। तो मैं वो ढूंढ रहा था कि अभी कैसे करेंगे। तो मेरा एक दोस्त, उसने ये अपना कुंभक थेरेपी किया था, उदय नाइक गोवा से, मेरा रिलेटिव भी है और फ्रेंड भी है। उसने मेरे को एक वीडियो क्लिप भेज दी। वो वीडियो क्लिप मैंने लगभग 1-1.5 घंटे का सुनी और मैंने डिसाइड किया कि ये थेरेपी ज्वाइन करना, क्योंकि मेरे को मेडिसिन, एलोपैथिक मेडिसिन पूरा अवॉइड करना था। तो पहले ही दिन जब मैं हमें वर्कशॉप में जो प्रैक्टिस मैजिक स्ट्रेचेस दिए थे, उससे मेरे को पहले ही दिन में, मेरे 1-2-3 दिन में मेरे को बहुत अच्छा लग रहा था। तो बाद में ज्वाइनिंग हो गया, अभी मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। गए थोड़े दिनों में मेरे को बहुत खांसी आ रही थी, कफ भी आ रहा था, लेकिन अभी मैजिक स्ट्रेच अभी दिया था उससे और फास्ट ब्रीथिंग से वो मेरा अभी खांसी भी चली गई। और उसके बीच में मैंने 2 बार आइसक्रीम भी खाई, थोड़ा कोल्ड लाइम लाइम शरबत भी लिया, लेकिन मेरे को अभी उसका बिल्कुल कुछ प्रॉब्लम नहीं, खांसी का कुछ प्रॉब्लम नहीं, एकदम ठीक हूँ और बहुत ही प्रोग्रेस हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि अभी जो मेरे को डॉक्टर ने बोला था कि तेरा हार्ट ऐसा है कि हार्ट का पोजीशन की 5 उंगली में से 1, 2, 3 उंगली नहीं है, ऐसा समझो। लेकिन मेरे को अभी नहीं लग रहा है कि मेरा हार्ट पे ऐसा कुछ डैमेज है, ठीक लग रहा है, क्योंकि ये एक्सरसाइज करने से मेरे को मेरा मसल भी थोड़ा बहुत ही अच्छा स्ट्रेंथ आ गया है। मेरे को अभी चलना भी बहुत फास्ट हो रहा है। बहुत बहुत फायदा हो गया है, बहुत फायदा हो गया है। तो ये मैं राह देखता हूँ कि मेरा मेडिसिन कब छूट जाएगा। बहुत फायदा हुआ है। नमस्ते सभी आशिका टीम को धन्यवाद, स्वामी राजगुरु को धन्यवाद।